धीरे धीरे करके गर्दन का कर्वेचर भी आगे चला गया, स्पाइन स्टेबलाइज ही नहीं हो रही किसी की भी, सारे लिगामेंट लूज हो जाते हैं, स्पाइन की जो इंटीग्रिटी मैनेज करते हैं, मतलब स्पाइन को बांध के रखता है। हड्डियां अनस्टेबल होगी तो नर्व्स दबेगी, वो दर्द हेडेक में कन्वर्ट हो जाएगा, हाथ में आ जाएगा या गर्दन दर्द में कन्वर्ट होगा। फिर हम सारा दिन इस तरीके से करते रहते हैं। इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है? योगा डेफिनेटली गेम चेंजर होने वाला है इस केस में। आप योगा डेली करेंगे तो प्रॉब्लम नहीं होगी। रोज़ वॉकिंग करिए, हेल्दी डाइट रखिए और वज़न कम रखिए। अगर आपके शोल्डर बहुत चौड़े हैं, ब्रॉड हैं, फीमेल्स में होता है ना बहुत ज़्यादा फैट जम जाता है, यहाँ पे भी फैट जम जाता है, इसको कम करने की ज़रूरत होती है। वॉकिंग करके, डाइटरी हैबिट्स चेंज करके अगर हम यहाँ का फैट कम करेंगे तब भी गर्दन को मजबूती मिलेगी। पूरा पॉडकास्ट देखने के लिए YouTube पर सर्च करें डॉक्टर हरीश द रिच।